देखिए ये मैंने पंप सेट बनाई है, अच्छी लगे तो एक लाइक वीडियो ज़रूर करें, शेयर भी करें। देखिए फाइनल चल रहा है, ठीक है। ये चल रही है पंप सेट। ये विक्स की डिब्बी है, ये छोटी सी ये विक्स की डिब्बी है। ये देखो कितनी जोर भाग रही है, ये देखो कितनी जोर से है। ये मोटर लगा हुआ, देखिए आप ही देखिए कितनी जोर पानी से कितनी तेजी से देखिए। अच्छी लगी है या नहीं बताएं। देखिए कहाँ पानी खत्म हो गया।